प्यारे दर्शकों, नमस्कार। आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे सूखी खांसी और उसके होम्योपैथिक उपचार के बारे में। खांसी तब होती है जब गले में या छाती के अंदर कोई भी इन्फेक्शन हो जाता है। बॉडी उस इन्फ्लेमेटरी मटेरियल को निकालने के लिए प्रयास करती है और बार बार खांसी आती है। कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में आज हम बात करेंगे। अगर सूखी खांसी है और खांसी बड़ी गहरी अंदर से आती है छाती में से, और खांसी के साथ में खून आता है, खांसी सुबह और रात के समय बहुत ज़्यादा बढ़ती है। इसमें खास बात ये होती है कि सुबह के समय जो खांसी आती है उसके साथ में चमकीला लाल रंग का रक्त आता है, और दोपहर के बाद ये थोड़ा नीलेपन पे आना शुरू हो जाता है। गले की टीबी के साथ ये लक्षण होता है, तो इस कंडीशन में एकालिफा इंडिका मेडिसिन इंडिकेट होती है। अगर खांसी के साथ में गले में और छाती में दुखन और दर्द है, बच्चा खांसते खांसते या इंसान खांसते खांसते गले को पकड़ लेता है, इतना दर्द खांसी के दौरान होता है। खांसी ठंडी हवा से बढ़ती है, साथ में बड़ी बेचैनी, बड़ी घबराहट, प्यास, और उसको लगता है कि मुझे पता नहीं क्या हो गया, कितनी बड़ी बीमारी हो गई। अचानक ठंडा लगने से, अचानक मौसम बदलने से ये खांसी की शुरुआत होती है। उस अवस्था में एकोनेट मेडिसिन दी जाती है। अगर खांसी सूखी है और बड़ा इरिटेट करती रहती है, बेचैनी पैदा करती है, और खांसी दौरों के रूप में आती है, एक बार होने के बाद काफ़ी देर तक लगातार होती रहती है, और जैसे कुत्ता भौंक रहा हो, इस तरह की खांसी उसको होती है। इसकी खांसी में एक विशेष बात यह है कि जैसे ही वो सोने के लिए तकिए पर सर रखता है तो खांसी के दौरे उसको शुरू हो जाते हैं। गले के अंदर एक पंख की तरह का उसको महसूस होता है, गुदगुदी होती रहती है, और उस गुदगुदी के कारण उसको लगातार खांसी रहती है। तो इस अवस्था में ड्रोसेरा नामक मेडिसिन दी जाती है। ड्रोसेरा एक काली खांसी की, हुपिंग कफ की बहुत बढ़िया मेडिसिन है। हुपिंग कफ बिना ड्रोसेरा के ठीक बहुत कम होती है। अगर खांसी बहुत वायलेंट दौरों के रूप में आती है, बहुत देर तक लगातार आती रहती है, और बड़ी कुत्ते की तरह भौंकने की आवाज़ आती है, और दूर दूर तक आवाज़ सुनाई देती है, और इसके दौरे बड़े ज़बरदस्त होते हैं। ऐसा लगता है कि बस अब इसके दम निकले, अब दम निकले। खांसते खांसते बच्चा नीला पड़ जाता है, और देर तक खांसने के बाद उसको कुछ उल्टी आती है, थोड़ा सा पानी निकलता है, थोड़ा सा बलगम निकलता है। उसके बाद खांसी में कुछ आराम मिलता है। उस अवस्था में मेफाइटिस मेडिसिन दी जाती है। अगर खांसी बहुत डीप से आ रही है, देर तक आती है, बड़ी परेशान करने वाली है, और उसके साथ में थोड़ा सा गाढ़ा और हरे रंग का बलगम आता है, तो वहाँ एमोनियम कार मेडिसिन इंडिकेट होती है। अगर खांसी का कारण है बहुत ज़्यादा गले में या छाती में गुदगुदी होना, यह गुदगुदी लगातार बनी रहती है, और इसके साथ में आवाज़ बैठ जाती है, और आवाज़ शाम के समय ज़्यादा बैठती है, दिन में कम रहती है, शाम होते ही काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। इसकी खांसी ठंडी हवा में बढ़ती है। अगर वो कुछ बोल रहा है तेज़ से तब बढ़ेगी, अगर खांसी कर रहा है तब बढ़ेगी, पढ़ता है तब बढ़ेगी। छाती के अंदर बड़ा टाइटनेस महसूस होती है, और सुइयाँ चुभती हुई महसूस होती है। इस अवस्था में फास्फोरस नामक मेडिसिन दी जाती है। अगर पूरे गले में नाक से लेकर छाती तक, सांस की नली तक खुश्की महसूस होती है, सांस भी लेता है तो भी उसको ऐसा लगता है जैसे किसी सूखी चीज़ से, किसी कड़ी चीज़ से होकर सांस आ रही है, सांस लेने में भी उसको तकलीफ़ होती है। गले के अंदर एक पलक की तरह, जैसे कोई पलक अटक गया हो, ऐसा महसूस होता है, और खांसी कुछ खाने के बाद या पीने के बाद कम हो जाती है। तो उस अवस्था में स्पंजिया मेडिसिन
दी जाती है। खांसी ऐसा लगता है कि जैसे एक गुदगुदी हो रही है छाती के नीचे की तरफ, और उस जगह से खांसी आती हुई महसूस होती है, और उसको बहुत अंदर तक खांसना पड़ता है। मरीज को लगता है कि मैं बहुत तेज़ी से अंदर से खांसूंगा, गहरे से खांसूंगा, तो वो गुदगुदी मेरी शांत हो जाएगी। खांसी के दौरान छाती में सुइयां चुभती हुई महसूस होती हैं, और कभी कभी खांसी के साथ में अपने आप यूरिन भी निकल जाता है, तो वहाँ नाइट्राम्यूर नामक मेडिसिन इंडिकेट होती है। अगर मरीज का गला बैठा हुआ है और उसके साथ में खांसी आ रही है, और गला बैठने की समस्या सुबह के समय ज़्यादा होती है, छाती में दर्द होता है, और खांसने के दौरान उसके बाएं कूल्हे के जोड़ में दर्द महसूस होता है, खांसी इसकी शाम के समय बढ़ती है, और ठंडा पानी पीने से आराम आ जाता है, तो वहाँ कॉस्टिकम नामक मेडिसिन दी जाती है। अगर खांसी सुबह ब्रश करने के दौरान बढ़ रही है, या सुबह उठने के बाद उठते खांसी का दौरा शुरू हो जाता है, गले में ऐसा लगता है जैसे कोई टुकड़ा फंसा हुआ है, और उसको हटाने के लिए इसको बार बार खांसी आती है, और खांसी दौरे के रूप में आती है, और बहुत देर खांसने के बाद थोड़ा सा गाढ़ा बलगम निकलता है, उसके बाद खांसी में आराम मिलता है। तो ऐसी अवस्था में कोकस कैक्टाई नामक मेडिसिन इंडिकेट होती है। अगर खांसी के साथ साथ छाती में जलन होती है, और मरीज चाहता है कि सब खिड़कियां खोल दी जाएं, उसको ऐसा लगता है कि मुझे सांस ही नहीं आ रहा है, इसलिए वह खिड़की खोलना चाहता है, अपने कपड़े भी ढीला कर देना चाहता है। छाती के अंदर सुइयां चुभती हैं, वो लगती है कि पीछे कमर की तरफ जा रही हैं। इसकी खांसी शाम को कमर पर लेटने के बाद बढ़ती है, और गहरी सांस लेने से बढ़ती है। पुरानी खांसी हो जाती है, तो उस अवस्था में सल्फर मेडिसिन इंडिकेट होती है। अगर खांसी गले में गुदगुदी आने से आ रही है, और ठंडी हवा में जाते ही, ठंडी हवा लगते ही, पंखे की हवा लगते ही खांसी शुरू हो जाती है, और लगातार दौरे के रूप में बार बार खुसखुसी खांसी होती रहती है। अगर पेशेंट बिल्कुल कपड़ा ओढ़कर आराम से लेटा है, तो इसकी खांसी शांत हो जाती है। उस केस में रूमेक्स मेडिसिन इंडिकेट होती है। तो मित्रों, ये थी कुछ मेडिसिन खांसी की, सूखी खांसी की। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे किसी और सिम्टम्स के साथ में।